नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल ट्रीटमेंट विद होम्योपैथी में। दोस्तों, अगर किसी व्यक्ति को स्नोरिंग की समस्या हो जाए, उसको खर्राटे आने लगे, तो उस व्यक्ति को तो सोते समय कुछ पता चलता नहीं है, लेकिन उसके वजह से जो उसके परिवार वाले होते हैं उनकी जो नींद है वो काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाती है, उनको काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ होती है, उनको काफ़ी ज़्यादा परेशानी होती है उस व्यक्ति से जो सोते समय इसको खर्राटे आते हैं। तो दोस्तों, अगर किसी व्यक्ति को खर्राटे आने की समस्या है तो उसको ठीक करने के लिए एक ऐसी मेडिसिन हम आपके लिए लेकर आए हैं जिसके इस्तेमाल से आप में से अगर किसी को खर्राटे आते हो या आपके परिवार में किसी को सोते समय खर्राटे आते हो तो उसको ठीक करने के लिए इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं होम्योपैथिक मेडिसिन रेडिएंट ड्रॉप 35 के बारे में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे इसके क्या क्या यूज़ होते हैं, किन किन कंडीशन में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, कितनी इस पर MRP आती है, किस प्रकार इसको इस्तेमाल किया जाता है। इस मेडिसिन से जुड़ी हर जानकारी के बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों, जुड़ रहिएगा वीडियो के लास्ट तक। बताना चाहूँगा, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि चैनल से जुड़ी हर नोटिफिकेशन पहुँचे आप तक सबसे पहले। आइए दोस्तों, शुरुआत करते हैं। दोस्तों, रेडिएंट ड्रॉप 35 होती है, देखने में कुछ इस प्रकार की होती है। अगर बात करें इसके साइज़ के बारे में तो 30 ml के साइज़ में मार्केट में मिल जाती है और दोस्तों जिस पर MRP आती है वो 130 रुपये आती है। और जो इसको बनाने वाली कंपनी है तो होम्योपैथी में एक कंपनी आती है रेडिएंट, जिसके द्वारा इसको बनाया जाता है, जिसके द्वारा इसकी मैन्युफैक्चरिंग की जाती है। दोस्तों, बात करते हैं इसके यूजेस के बारे में, किन किन कंडीशन में आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, जो इसका जो मेन यूज़ है वो स्नोरिंग के लिए है, खर्राटे आने के लिए। दोस्तों, आप में से अगर किसी को भी खर्राटे आने की समस्या है, खर्राटे आने के वजह से आपके जो परिवार वाले हैं वे आपसे काफ़ी ज़्यादा परेशान रहते हैं, तो खर्राटों को ठीक करने के लिए आप इस होम्योपैथिक मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, अगर बात करें इसके यूजेस के बारे में तो दोस्तों इसका जो अगला यूज़ होता है, अगर किसी व्यक्ति के गले में खरांसे सी है या उसको बोलने में कठिनाई हो रही है खरांसों की वजह से, तो उसको भी इस मेडिसिन की सहायता से ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, कुछ यूजेस थे जिस कंडीशन में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, अगर बात करें इसके कंपोजिशन के बारे में, कौन कौन सी मेडिसिनों से मिलकर ये मेडिसिन बनी होती है, तो दोस्तों इसमें जो पहली मेडिसिन होती है वो अग्रेफस न्यूटन्स, कलकेरिया कार्लस एक्वा, चाइना ऑफिसनलिस, हिप्पोजोनियम, लेकेनाइनम, साइलिशिया जैसी बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिनों से मिलकर ये मेडिसिन बनी होती है। दोस्तों, बात करते हैं इसकी डोज के बारे में, किस प्रकार आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, जो इसकी डोज है वो 20-20 ड्रॉप सुबह दोपहर शाम आधे कप पानी में डालकर दिन में 3 बार आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, अगर बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में तो इस मेडिसिन का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है और जो इस पर एक्सपायरी डेट आती है वो 5 साल की आती है। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।